हेलो गाइस, देख सकते हैं यहाँ पे ये कौन सा झील है। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कितना हाईवे है। और मैं पास में दिखाती हूँ आप सभी को। देख सकते हैं कितना बड़ा है, डर भी लगता है। और आप सभी बताइएगा कौन सा झील है। और यहाँ पे सरांच बोलते हैं, आपके यहाँ क्या बोलते हैं। कितना अच्छा नज़ारा है ना गाइस, कितना अच्छा लग रहा है। आप सभी बताइएगा ज़रूर कैसा लगता है देखने में।